Dear students of 11th class, good morning. Today we will discuss part 5th of the ailing planet, the green movement's role. So let us move ahead. Constitutional provision. Let us study the constitutional provision. Article 48A. The state shall endeavor to protect and improve the environment and to safeguard the forests and wildlife of the country. Ab जब हमारा एनवायरनमेंट इतना पोल्यूट हो रहा है, हमारी अर्थ इतनी ज़्यादा डिटोरेट हो रही है, तो गवर्नमेंट का भी कुछ रोल होगा. तो इस आर्टिकल के तहत, इस आर्टिकल 48A के तहत जो स्टेट है, इट इज़ द रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टेट to take care and protect the environment, to protect the wildlife, and to protect the forests. But in our country, that is India, people don't follow the rules, they don't respect the rules and laws. India mein law bante hain, lekin log inhe respect nahi karte hain, follow nahi karte hain. Aur actual laws jo hai, wo government data se 8 टाइम्स ज्यादा है. सो माय डियर स्टूडेंट्स, देन देयर इज सेकंड रीजन इज द वर्ल्ड पॉपुलेशन. हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो खत्म हो रहे हैं बिकॉज ऑफ द ओवर ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन और द रैपिड ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन. It has affected our natural resources. Rich becomes richer, rich hote ja rahe hain, aur poor hote ja rahe hain. And jo increased population, every fourth day 1 million is added. इसका मतलब ये है कि हर चौथे दिन 1 मिलियन ऐड हो रहा है हमारी पॉपुलेशन में. अमेरिका और अफ्रीका की पॉपुलेशन, अफ्रीका की पॉपुलेशन और अमेरिका की पॉपुलेशन को अगर कंबाइन किया जाए तो इससे भी ज़्यादा कई गुना इंडिया की पॉपुलेशन है. सो द पुअर पीपल हैव मोर चिल्ड्रन एंड दैट रिजल्ट्स इन हंगर, पॉवर्टी. देन रोल ऑफ इंडस्ट्री. मिस्टर Edgar S. Woolard of DuPont Company. Mr. Edgar अपने आप को 5 साल के लिए चीफ एनवायरमेंटल ऑफिसर
वो हमें बताते हैं, इदगर हमें बताते हैं, मिस्टर इदगर हमें बताते हैं, उनका ये कहना है अगर हमें अपनी इंडस्ट्री को एक्सेल करना है, प्रोग्रेसिव बनाना है, फरोग देना है, इफ़ वी वांट टू एक्सेल आवर इंडस्ट्री देन इट इज़ आवर ड्यूटी टू प्रोटेक्ट एनवायरमेंट आल्सो। इंडस्ट्री को आगे बढ़ाने के लिए हमें एनवायरमेंट को भी प्रोटेक्ट करना है। देन स्टेटमेंट ऑफ मार्गरेट थैचर, आपने मार्गरेट थैचर का नाम सुना होगा, फॉर्मर पीएम ऑफ इंग्लैंड। सो व्हाट इज द स्टेटमेंट गिवन बाय मार्गरेट थैचर? नो जनरेशन हैज ए फ्री होल्ड ऑन अर्थ, वी हैव नॉट इनहेरिटेड दिस अर्थ फ्रॉम आवर फोर ऑफ फादर्स। नो जनरेशन, किसी भी जनरेशन को अपनी मर्जी के मुताबिक इस अर्थ पर नहीं चलना है। वी हैव नॉट इनहेरिटेड दिस अर्थ फ्रॉम आवर फोर फादर्स, हमने ये अर्थ जो है अपने फोर फादर्स से नहीं ली है, नहीं हासिल की है। We have borrowed it from our children. तो इसका ये मानना है जैसे कि हमने इस लैंड को, इस अर्थ को अपने बच्चों से लीज पर लिया है। सो हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारा फर्ज बनता है कि हम इसको बिल्कुल इसकी रखवाली करें, इसकी प्रोटेक्शन करें। We have borrowed it. We have taken it just like a lease from our children. So, it is our responsibility to take care of our earth, our forests, our land, our wild animals, our birds, our flora and fauna. It becomes our responsibility. So, conclusion is chapter ka ye hai. This is the last part of your chapter, the ailing environment, the green movement's role. ये last है, तो इसका conclusion ये है कि save environment, यानी माहौल को बचाने की कोशिश करो, क्योंकि environmental pollution has been projected as the luxury of the rich and hence against the interests of the poor. तो हमारा फर्ज बनता है that we should save our environment, we should conserve our environment and we should protect our environment. Then follow sustainable development. Why sustainable? Because we have to think of our next generation. सिर्फ हमें अपने बारे में भी नहीं सोचना है, but जो हमारे successors है उनके बारे में भी सोचना है. So we have to follow sustainable development. Then there is third one, don't waste natural resources. For example, don't waste your forests, don't waste water, and your duty, our duty, my duty is to save environment, to follow sustainable development, and don't waste natural resources. So, lastly, I will tell you, माहौल को हम कभी नापाक होने देंगे हम
माहौल को कभी हम नापाक न होने देंगे, तेरे दामन को कभी नापाक न होने देंगे हम। चलो आज शुरू करेंगे यहीं से हम, माहौल को कभी नापाक न होने देंगे हम। सो दिस वॉज द लास्ट पार्ट ऑफ अवर लेसन। इन दिस वे वी कंप्लीटेड द लेसन, द चैप्टर, द एलिंग प्लेनेट, द ग्रीन मोमेंटस रोल। होप यू अंडरस्टूड द होल चैप्टर लाइक दिस वीडियो। शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स, विद योर क्लासमेट्स, एंड डोंट फॉरगेट टू वियर मास्क, यूज सैनिटाइजर, वॉश योर हैंड्स डेली, स्टे होम, स्टे सेफ। आई केयर फॉर योर सेफ्टी, आई केयर फॉर द सेफ्टी ऑफ योर फैमिली मेम्बर्स। हैव ए गुड डे।